अरे यार वो कड़ी उठाना तो भूल ही गया मैं। धत तेरी की, इन मजदूरों को भी छुट्टी करने की जल्दी होती है। कोल्ड स्टोर का दरवाजा भी बंद नहीं किया, सारी कूलिंग बाहर जा रही है। मालिक को शिकायत लगानी पड़ेगी इनकी। अरे यार आज तो स्टोर में ठंड भी बहुत ज्यादा है यार। ओए छुट्टी तो कर ली है, स्टोर का दरवाजा बंद नहीं करना था, सारी कूलिंग जाया हो रही है। भूल गए होंगे भाई। चलो। अब दरवाजा किसने बंद किया? दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो। मोबाइल, मेरा मोबाइल भी नहीं है। अगर थोड़ी देर और रहा तो मैं तो ठंड से मर जाऊंगा यहाँ पे। दरवाजा खोलो, अरे कोई तो दरवाजा खोलो। लगता है सब छुट्टी करके घर चले गए, अब सुबह ही आएंगे। अगर मैं 2-4 घंटे इस कोल्ड स्टोर में रहा मैं तो ठंड से मर जाऊंगा। क्या करूं? मालिक आज का सारा काम फाइनल हो गया है। ठीक है तुम फिर छुट्टी करो। ठीक है मालिक। ये बर्फ तो मुझे जमा देगी अगर थोड़ी देर दरवाजा ना खुला तो। हाँ ये ठीक है, ये पहन लेता हूँ। क्या करूं? जितनी ठंड है यहाँ पे मेरा बचना बहुत मुश्किल है। या अल्लाह, अगर मैंने अपनी जिंदगी में कोई एक भी ऐसा काम किया है जिस पे तू खुश होता है तो मुझे उस काम के सदके इस कैद से रिहाई दिलवा। कोई है यहाँ पे? उन 2 पैसों के लिए कभी माँ बाप को मत छोड़ना जिन माँ बाप ने आपको इतनी बहुमूल्य जिंदगी दी है। तो आज अपने प्यारे माँ बाप के लिए सिर्फ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जो उन भोले माँ बाप के लिए इतना भी नहीं कर सकता वह कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपने माता पिता के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। और लास्ट में तो अब ये सिक्योरिटी गार्ड अंदर आकर इसे देख लेता है और फटाक से दौड़कर आकर इसे उठाकर बाहर लाता है और थोड़ा गर्म करता है। तब ये होश में आकर बताता है कि यह गलती से अंदर ही रह गया था। तब सिक्योरिटी बताता है कि मैंने जाते वक्त सभी को देखा लेकिन आप नजर नहीं आए, इसलिए ढूंढने आ गया और अब तो इसकी जान बच जाती है।